गाइस, वेलकम टू आवर चैनल टेक गुरु। तो दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं आपका पेन ड्राइव ये फोन में लगा मेमोरी कार्ड करप्ट हो चुका है या उसमें वायरस आ गया है और आप उसे थ्रो करने का सोच रहे हैं, तो आप गलत सोच रहे हैं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि करप्ट मेमोरी कार्ड या पेन ड्राइव आप खुद रिपेयर कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं चाहूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों देखिएगा, मैंने जो पेन ड्राइव अपने पीसी के अंदर प्लग करके रखी हुई है, मैं इसको फॉर्मेट करने की कोशिश करता हूँ। जैसे ही मैं इसको फॉर्मेट करने की कोशिश करता हूँ, मैं हर बार अनेबल हो जाता हूँ। देखिएगा, मैंने इसको फॉर्मेट किया। अब मैं आपको FAT32 के थ्रू इसको फॉर्मेट करने की कोशिश करता हूँ। देखिएगा, मैं इसको ओके करता हूँ। देखिएगा, ये अनेबल हो गया है। तो दोस्तों, इसको रिजॉल्व करने के लिए हमें कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर जाना है। आप देखिएगा, यहाँ पर मैं रन के अंदर लिख देता हूँ CMD और इसको ओके कर देता हूँ। देखिएगा, यहाँ पर कमांड प्रॉम्प्ट खुल चुका है। अब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डिस्क पार्ट। डिस्क पार्ट लिखने के बाद आपको सीधा सीधा यहाँ पर एंटर कर देना है। ये कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा। अब देखिएगा, यहाँ पर जो डिस्क पार्ट के अंदर मैं एंटर हो चुका हूँ। अब आपको यहाँ पर टाइप करना है लिस्ट डिस्क। मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ, लिस्ट स्पेस डिस्क। जैसे ही मैं इसको एंटर करता हूँ, जो भी मेरे कंप्यूटर के अंदर हार्ड ड्राइव या पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड होगा, यहाँ पर वो लिस्ट हो जाएगा। तो मेरी पेन ड्राइव जो है डिस्क 1 पर है। मैं इसे सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर टाइप करूँगा सेलेक्ट डिस्क 1। तो देखिएगा, मैं इसको जैसे एंटर करता हूँ, मैं पेन ड्राइव के अंदर एंटर हो जाता हूँ। अब यहाँ पर आपको सीधा सीधा लिखना है यहाँ पर क्लीन। अब यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ, देखिएगा मैं यहाँ पर क्लीन लिख देता हूँ। तो दोस्तों, जो भी पेन ड्राइव के अंदर अनवांटेड फाइल्स या वायरस रहा होगा, वो अच्छे तरीके से फॉर्मेट हो चुका है। तो इसको प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए हमें आगे टाइप करना है इसके अंदर क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी। इसके बाद आपको सीधा टाइप करना है यहाँ पर एक्टिव। इससे पेन ड्राइव एक्टिव हो जाएगी एंड आपको सीधे से यहाँ पर उसको असाइन कर देना है। असाइन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है एग्जिट। एग्जिट करने के बाद आपका जो प्रोसेस था पूरे तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको अपनी पेन ड्राइव फॉर्मेट करके दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पर मैं FAT32 के थ्रू मैं इसको दोबारा से स्टार्ट करता हूँ। अब देखिए, कुछ टाइम ले रहा है, यानी कि ये फॉर्मेट हो रही है। अब देखिएगा, फॉर्मेट पूरा कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों, मेरी पेन ड्राइव बिल्कुल ओके हो चुकी है, बिल्कुल रिपेयर हो चुकी है। मैं आपको इसको कंप्यूटर में जाके दिखा भी देता हूँ। देखिएगा, मेरी पेन ड्राइव जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से रिपेयर हो चुकी है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।